एक महिला ट्रेन में अपने 7 महीने के छोटे से बच्चे को लेकर सफर कर रही और उस बच्चे को जब रास्ते में भूख लगी तो वो दूध पीने के लिए जिद करने लगा। लेकिन वही ट्रेन के ऊपर वाली सीट पर 4 लड़के बैठे थे। वो उस महिला को दूध पिलाते हुए बदतमीजी से देखने लगे, जिसके कारण महिला शर्म के मारे उसको दूध पिलाना बंद कर दी। लेकिन बच्चा भूख के मारे काफी तेज से फिर रोने लगा। तभी बगल में बैठे एक आदमी को महिला ने जब सारी बात बताई तो उस आदमी ने इन लोगों को बहुत हड़काया और आरपीएफ को सूचना देकर चारों को अगले स्टेशन पर रेलवे पुलिस के हवाले कर दिया।